हेलो दोस्त, आप सभी का फिर से स्वागत है इस वीडियो में। तो दोस्तों, ये हमारा हिंदी टाइपिंग कोर्स मंगल रेमिंगटन गेल के सीरीज़ का डे 16 होने वाला है। ठीक है दोस्त, इससे पहले दोस्त हम तमाम कीज़ के बारे में, तमाम रो के बारे में, विथ शिफ्ट की और विदाउट शिफ्ट की, सब तरीके से हमने पूरा सीरीज़ में जो भी इम्पोर्टेंट बातें थी हमें मंगल रेमिंगटन गेल में जानने की, वो दोस्त लगभग हम सभी बातों को कवर कर चुके हैं, सभी बातों को जान चुके हैं। अब दोस्त इस वीडियो के माध्यम से दोस्त हम कुछ वर्ड्स प्रैक्टिस और कुछ सेंटेंस प्रैक्टिस करने वाले हैं, जो कि पूरा कीबोर्ड में बटन्स जो पूरा की है उस पर संबंधित होगा। ठीक है दोस्त, तो दोस्त वो वर्ड्स सबसे पहले कौन से हैं हम वो जानते हैं, उसके बाद हम उस सेंटेंस को जानेंगे और उसे कैसे प्रैक्टिस करना है, कितना घंटा प्रैक्टिस करना है, ये भी मैं आपको आखिर में बताऊँगा। तो दोस्त आपको सबसे पहले वर्ड्स के बारे में बता दूँ तो दोस्त सबसे पहला वर्ड है आपके लिए भोलेनाथ। भोलेनाथ। उसके बाद है कृतज्ञता। कृतज्ञता। फिर है दोस्त कष्ट। फिर महाकाव्य। फिर है दोस्त तृप्ति। फिर है दोस्त कवच कुंडल। फिर है दोस्त त्रिमूर्ति। फिर है दोस्त मृत्युंजय। फिर दोस्त झंडा। फिर दोस्त क्षमा याचना। फिर स्पष्टता। फिर दोस्त आनंदमय। फिर मुक्ति। फिर कर्मचारी। फिर द्रौपदी। फिर दोस्त राष्ट्रीय। फिर दोस्त पुष्टि। फिर गंधर्व। फिर गुरुदेव। फिर राधा। ठीक है दोस्त, तो दोस्त इतना वर्ड्स आपको टाइप करना है, ये सिर्फ 20 वर्ड्स हैं। ठीक है दोस्त, और इसको दोस्त आपको 2 घंटा टाइप करना है। और जैसे कि दोस्त मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि अगर आप मोबाइल से टाइपिंग करते हो तो आपके लिए बेस्ट एप्लीकेशन है टाइपिंग बाबा। आप वहाँ पे जाओ और आपको फ़ोन से सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप वहाँ पे जाओ और 2 घंटा तक आप प्रैक्टिस करो। जैसे आपको प्रैक्टिस करना है वैसे प्रैक्टिस करो। ठीक है दोस्त, अब आप समझ चुके हो कि आपको कैसे प्रैक्टिस करना है। मैंने इतने सारे वीडियो में प्रैक्टिस किया, मैंने आपको कई बार बताया कि आपको कैसे प्रैक्टिस करना है। तो दोस्त आप भले भांति जान चुके हो कि आपके लिए फ़ायदेमंद क्या है। आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। और दोस्तों सब तरीके से आप कोशिश करना है प्रैक्टिस करने की। एक सेंटेंस के नाते भी पूरे वर्ड्स को एक सेंटेंस मानकर भी प्रैक्टिस करना है और अलग अलग एक वर्ड मानकर भी प्रैक्टिस करना है। ठीक है दोस्त, बस याद रखिए आप कि आपको 2 घंटा लगातार प्रैक्टिस करना है। उसके बाद 5 मिनट का ब्रेक लेना है और फिर मैं जो आपको सेंटेंस बताने वाला हूँ उसको 1 घंटा तक प्रैक्टिस करना है। ठीक है दोस्त, तो दोस्त वो भी हम जान लेते हैं कि वो सेंटेंस कौन सा है। तो दोस्त वो सेंटेंस है आपका, पहले मैं आपको सेंटेंस बता दूं पूरा। रावण श्री राम से बड़ा भगवान का भक्त था, बहुत ज़्यादा विद्वान था तथा बहुत शक्तिशाली भी था, लेकिन फिर भी वह श्री राम से हारा क्योंकि वह चरित्रहीन था। ठीक है दोस्त, तो ये सेंटेंस है, इसको आपको टाइप करना है। दोस्त मैं आपको टाइप करके भी दिखा देता हूँ। रावण श्री राम से बड़ा भगवान का भक्त था, बहुत ज़्यादा विद्वान था तथा बहुत शक्तिशाली भी था, लेकिन फिर भी वो श्री राम से हारा क्योंकि वह चरित्रहीन था। ठीक है दोस्त, तो ये दोनों मैंने आपको बता दिया, वर्ड्स कैसे प्रैक्टिस करना है और कितने वर्ड्स है वो भी, और सेंटेंस भी मैंने बता दिया। जैसे कि मैंने आपको दोस्त पहले ही बताया कि वर्ड्स को आपको 2 घंटे प्रैक्टिस करना है लगातार, और फिर बीच में आपको 5-10 मिनट का ब्रेक ले लेना है और फिर आपको ये सेंटेंस प्रैक्टिस करना है 1 घंटा तक। दोस्त ये दोनों आप टाइप कर लेते हो तो आपका जो पूरा की पर पकड़ है वो बन जाएगा। उसके बाद दोस्त आपको कुछ कोड से रिलेटेड कुछ अक्षर प्रेस करना रह जाएगा। जैसे कि आप जानते हो कि मैंने
आपको अंगा टाइप करना नहीं बताया। सो दोस्त ये वीडियो भी बहुत खास है और अगला वीडियो भी बहुत खास होने वाला है, इसलिए दोस्त आप बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत करिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। और दोस्त अपने दोस्तों के पास ये शेयर करिएगा ताकि वो भी इस पूरे कोर्स को देखें। और दोस्त ये पूरा कोर्स देखने के बाद आपको कैसा लगा, आपको हिंदी में कुछ समझ में आया टाइपिंग की नहीं, ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्त इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे भारत।